ये है 50,000 साल पुराना भैंसा जो खाने में बहुत टेस्टी है। दरअसल 1979 में अलास्का में माइनिंग के दौरान ये ब्लू बेब नामक जंगली भैंसा मिला था, जिसकी बॉडी इतनी वेल प्रिजर्व थी कि देखकर ही साइंटिस्ट के मुंह में पानी आ गया। और फिर उन्होंने इसे पकाने से पहले इसकी बॉडी पर बने स्क्रैचेस और कार्बन डेटिंग से बताया कि आइस एज के टाइम पर एक अमेरिकी शेर ने इस पे हमला किया था, जिस कारण ये मर तो गया, लेकिन न जाने क्यों शेर ने इसे खाया नहीं, जिसके बाद इसकी बॉडी बर्फ में जमकर हजारों सालों के लिए प्रिजर्व हो गई, जब तक कि ये साइंटिस्ट के हत्थे नहीं चढ़ा। क्योंकि रिसर्च के बाद वो लोग हकीकत में इसका कोरमा बनाकर खा गए, जो सच में टेस्टी बना था।